गुड मॉर्निंग। तो अभी आज हम लोग कहाँ पे आए? जू में आए। किधर आए? जू, जंगल में आए। तो जंगल में हमारे साथ कौन कौन है? लायन है, टाइगर है, रैबिट है और चूहा है, माउस। और ये हमारे हंटर जी है। हंटर हेलो। ये हमारे कौन है? जोकर हंटर जी। ए जोकर हेलो। हेलो जोकर हेलो। ये हमारे जोकर हैं। ये क्या करेंगे? ये एनिमल्स को क्या करेंगे? उनके साथ खेलेंगे। एनिमल्स खेलेंगे और ये जोकर उन पे ध्यान देंगे। ओके, वॉच करेंगे उनके ऊपर। तो ये जो एनिमल है ये हमारे घर में रहते हैं। ओके, मरियम तू क्या बनी है? क्रिशु तू कौन है? रैबिट। ये हमारा ABCD का और नंबर्स का हाउस है। तो ये लोग मतलब हमारे पेट एनिमल्स हैं जो हमारे आजू बाजू रह सकते हैं। बट ये जंगल के जो जंगल में रह गए, जंगल में को क्या है? ट्री है, यहाँ पे होल है, छोटा सा होल। उसमें कौन सोया है? चूहा। चूहे को क्या बोलते हैं? माउस, है ना, माउस, रैट। फिर यहाँ पे ये लायन, जंगल, द किंग ऑफ द जंगल। ओके, लायन क्या है? जंगल का राजा। कौन है? Okay, now the lion is the king of the jungle and here is टूटू टाइगर। कौन है यहाँ पे नीचे बैठे हैं? ए आप कौन हो? अल्तमाश करो ऐसे। और ये रुद्रांश भी क्या है? टाइगर। क्या कर रहे हैं टाइगर लोग एक दूसरे के साथ? क्या कर रहे हैं? खो खो, खेलो खेलो खेलो। हाँ। और ये लायन क्या कर रहा है? ये क्या है? जंगल का राजा है। और आप लोग क्या आए हो? जंगल में आए हो ना, जू में आए हो उनका सफारी देखने के लिए, जंगल सफारी। और ये हंटर क्या दिखाएगा आपको? पूरा ये जंगल सफारी। ओके ओके, ये देखो अभी जो जैसे कि वाइल्ड एनिमल्स के नेम क्या रहते हैं? लायन है। बोलो मेरे पीछे सब लोग, लायन। जोर से बोलो, लायन, टाइगर, फिर डियर, वोल्फ, फिर जेब्रा, पांडा, मंकी, बेयर, फॉक्स, फिर एलिफेंट, जिराफ, कांगारू एंड चीता। ये जंगल में रहने वाले एनिमल है। जंगल कहाँ पे? शो मी योर जंगल। जंगल कहाँ पे? जंगल, जंगल जहाँ पे ट्री है और लायन बैठा है वो क्या है? हमारा जंगल। और हाउस कहाँ पे? हाउस जो हमारे पेट एनिमल्स रहते हैं इधर। ओके, और जंगल कहाँ पे? ओके, क्लियर एवरीवन। तो जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल है, डोमेस्टिक एनिमल जो हमारे यहाँ आजू बाजू दिख सकते हैं, उनके साथ हम लोग खेल सकते हैं, वो हमें कभी हर्ट नहीं करते हैं। ओके, वो कभी कभी हम लोग उनको घर पे रखते हैं, जैसे कि कैट है, डॉग है, रैबिट है। ओके, तो डोमेस्टिक एनिमल में क्या आता है? बोलो मेरे पीछे। ए से काऊ, बफेलो, ऑक्स, कैट। सब लोग बोलो। Everyone say after me. Cat, camel, dog, horse, goat, pig, sheep, rat, rabbit, bull और what? अरे बाबा, हॉर्स। ये सब हमारे कौन से एनिमल है? पेट एनिमल्स। मीन्स जो हम लोग घर पे रख सकते हैं, उनके साथ हम लोग खेल सकते हैं, वो हमें कभी हर्ट नहीं करेंगे। ओके, एवरीवन शो मी योर हैंड। शो मी योर हैंड लाइक दिस। हैंड ऐसे थंब दिखाओ। शो मी योर थंब। ओके ओके, अगेन रिपीट आफ्टर मी। द वाइल्ड एनिमल्स नेम इज लायन, टाइगर, monkey, giraffe, zebra and elephant. Okay, where do wild animals live? The wild animals live in the jungle. कहाँ पे रहते वो? Wild animals live in the jungle. Which animal is called the king of the jungle? जंगल का राजा कौन है? Lion. Say the lion is king of the jungle. Okay, now what is the young one of tiger? टाइगर के बच्चे को क्या बोलते हैं? कब। ओके, Which animal jump from tree to tree?
कौन सा एनिमल जंप करता है? मंकी। से द मंकी, बोलो सब लोग, मंकी। यहाँ पे देख के बोलो, द मंकी जम्प्स फ्रॉम ट्री टू ट्री। ओके, नाउ विच एनिमल हैज़ अ लॉन्ग नेक? कौन सा एनिमल को लॉन्ग नेक रहती है? जीराफ। जो हाइटेड रहता है ना, और उसकी जो नेक रहती है, ये जो नेक, शो मी योर नेक, शो मी योर नेक, हाँ, वो कैसे रहती है? लॉन्ग, मतलब बहुत लंबी रहती है। नाउ विच एनिमल हैज़ अ लॉन्ग ट्रंक? जिसको टेल रहती है, ट्रंक किसको रहती है? बड़ी ट्रंक? एलिफेंट। से द एलिफेंट हैज़ ए लॉन्ग ट्रंक। एन एलिफेंट, बोलो मेरे पीछे, एन एलिफेंट हैज़ ए लॉन्ग ट्रंक। ओके, नाउ वेयर कैन वी सी द ज़ेब्रा? ज़ेब्रा हम लोग कहाँ पे देखते हैं? जू में। कहाँ पे? जंगल एंड जू। डोमेस्टिक एनिमल, से कैट, डॉग, काऊ, शीप, हॉर्स एंड डोंकी। ये डोमेस्टिक एनिमल है जो हमें यहाँ पे दिख सकते हैं। जंगल में वो नहीं रहते, वो कहाँ पे रहते हैं? हमारे घर में, उनके जो हाउसेस है वहाँ पे रहते हैं। ठीक है, तो व्हाट डज अ काऊ गिव्स अस? द काऊ गिव्स अस मिल्क। क्या देती है काऊ? मिल्क। जो हम मिल्क पीते हैं, दूध कौन पीता है बताओ? हाँ, मरियम दूध पीती है ना तू, तो वो कौन देता है? काऊ देती है। ठीक है, व्हाट डज अ शीप गिव्स अस? शीप गिव्स अस वूल। वूल मीन्स स्वेटर। कौन पहनता है स्वेटर? वो जो स्वेटर पहनते हैं हम, वो किससे आते हैं? शीप से, जो बाल हैं उससे आते हैं। ठीक है, विच एनिमल कैच द माउस इन आवर हाउस? ये रैट, ये माउस है ना, ये देखो, ये जो माउस हाई करो, ए चूहा हाई कर माउस। अरे सो गया क्या चूहा? तो क्या करता है वो? माउस क्या करता है? कैट क्या करती है? माउस को खाती है पकड़ के। ओके, द कैट कैच द माउस इन आवर हाउस। विच एनिमल इज यूज फॉर राइडिंग? द हॉर्सेस। हॉर्स क्या करता है? राइड करता है ना, ऐसे। और फिर है लास्ट, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ डॉग इज कॉल्ड? डॉग के जो बच्चा है उसको क्या बोलते हैं? पप्पी। क्या बोलते हैं? बोलो ऐसे, पप्पी। ओके, व्हाट डज द डोंकी कैरी? डोंकी क्या करता है? लुक एट हियर एवरीवन, द डोंकी कैरी द लोड। ओके, ओके, नाउ वाइल्ड एनिमल्स लिव इन फॉरेस्ट। ओके, वो कहाँ पे रहते हैं? जंगल में। कहाँ पे? जंगल में। वाइल्ड एनिमल्स कैन बी बिग और स्मॉल। सम एनिमल्स आर बिग एंड सम एनिमल्स आर स्मॉल। वो कुछ एनिमल बड़े रहते हैं और कुछ एनिमल छोटे से रहते हैं। ओके, वाइल्ड एनिमल्स ईट मीट और प्लांट्स। वो क्या खाते हैं जंगल में? क्या खाते? प्लांट्स मीन्स ग्रास खाते हैं। वो ट्री, बड़े बड़े ट्री रहते हैं, उसके लीफ खाते हैं और हड्डी खाते हैं, जैसे कि मीट। ओके, नाउ लायन, टाइगर एंड एलिफेंट आर बिग एनिमल्स। कौन से बिग एनिमल है? लायन, टाइगर और एलिफेंट। ओके, ये कौन से है? बिग एनिमल्स मीन्स बड़े बड़े। कैसे? बड़ा हाथ करो, ऐसे बड़ा हाथ करो, बड़े एनिमल। रुद्रांश यहाँ पे करो, बड़ा एनिमल्स। ओके, कौन से? लायन, टाइगर एंड एलिफेंट। ओके, दे लिव इन जंगल। बोलो, वो कहाँ पे रहते हैं? जंगल में। ओके, और माउंटेन मीन्स बड़े बड़े माउंटेन्स रहते हैं ना, आपने देखे ना, जंगल के ऊपर रहते हैं माउंटेन। ओके, नाउ दे रोम फ्रीली इन नेचर। वो कैसे? इजीली इधर उधर जा सकते हैं, वन प्लेस टू अनदर प्लेस, क्योंकि वो क्या है? जंगल के सब राजा है। वैसे तो हमारा लायन है, बट वो जंगल में इधर उधर इजीली इधर उधर जा सकते हैं। बट वो कैसे रहते हैं? बड़े एनिमल्स, बिग एनिमल्स। वो अगर उनके पास हम जाएंगे, वो हमें खा जाएंगे। इसके लिए वो अगर कभी रोड पे आएंगे तो हम लोग को उनके सामने आना नहीं है, वहाँ से दूर जाना है, भाग के मम्मी के पास जाना है। ओके, क्योंकि वो क्या है? बड़े एनिमल से वो हमें क्या जाएंगे? खा जाएंगे। येस और नो? ओके, दे आर वेरी इम्पोर्टेंट फॉर नेचर बैलेंस। अगर वो नहीं रहेंगे, आयुष,
अगर वो एनिमल जंगल में नहीं रहेंगे तो जंगल कैसे हो जाएगा, बढ़ जाएगा पूरा जंगल, और वो पूरा ख़राब हो जाएगा। अगर वो खाएंगे नहीं उसके जो पत्ते हैं झाड़ के हमारे, तो वो बढ़ेगा नहीं ना, झाड़ ऐसे ही बड़ा बड़ा हो जाएगा और फिर पूरा जंगल ऐसा गंदा हो जाएगा। फिर हमें हवा, जो नेचुरल एयर मिलता है वो भी नहीं मिलेगा। हमारी जो सृष्टि है, जो नेचर है, वो पूरा डैमेज हो जाएगा। ओके, तो ये जो नेचर के लिए हमें, ये जो एनिमल है वो हमारे लिए अच्छा है, ताकि वो क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। जो भी ट्रीज़ रहते हैं वो खाते हैं उसके प्लांट्स, और फिर वो ग्रो हो जाते हैं। यस और नो? अगर वो ऐसे ही रहेंगे प्लांट बड़े बड़े होके, फिर वो ख़राब हो जाएंगे, सड़ जाएंगे। यस और नो? तो उसको क्या खाने के लिए वो एनिमल्स बहुत इम्पोर्टेंट है। तो नेचर के लिए वो एनिमल्स रहते हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट है। ओके, वाइल्ड एनिमल्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग। वो क्या रहते हैं, स्ट्रॉन्ग, किसी को डरते नहीं है। यस और नो? वो किसी से डरते नहीं है, क्योंकि वो क्या है, बहुत बड़े बड़े हैं ना। अगर वो उनके सामने हम बहुत छोटे हैं। सम वाइल्ड एनिमल्स आर डेंजरस। कुछ एनिमल्स रहते हैं वो बहुत डेंजरस रहते हैं, उनके सामने कोई भी जाएगा तो वो ज़िंदा नहीं रह पाएगा। यस और नो? आपने डिस्कवरी पे देखा होगा ना, वो एनिमल्स का चैनल रहता है ना, डिस्कवरी, देखा है ना? ओके, वी कैन सी देम इन जू। हम लोग वहाँ पे कहाँ पे देख सकते हैं उनको, खाली जंगल में। और जू में, हाँ, जू मीन्स जैसे कि रानी का बाग, आप जाके आए ना, रानी के बाग में जाके आए कि नहीं? ठीक है। वाइल्ड एनिमल्स हंट फॉर फूड। वो क्या करते हैं, शिकार करते हैं। मतलब उनको भूख लगती है, हमें कैसे भूख लगती है तो हम क्या खाते हैं, खाना खाते हैं ना, चपाती रोटी दाल राइस। यस और नो? तो उनको जब भी भूख लगती है तो वो एनिमल्स को खाते हैं, छोटे छोटे एनिमल्स को, और हम दिखेंगे तो हमें भी खा जाएंगे। ओके, वाइल्ड एनिमल्स मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस। वो इधर उधर जा सकते हैं, किधर भी जाके वो खा सकते हैं किसी को भी। दे कैन किल एनीबॉडी एंड फाइट फॉर फूड। वो खाने के लिए किसी को भी मार सकते हैं। यहाँ पे देखो, वो खाने के लिए किसी की भी जान ले सकते हैं। यस और नो? द किंग ऑफ द फॉरेस्ट इज अ लायन। कहाँ पे लायन? शो मी योर लायन। कहाँ पे आपका लायन? हाँ, वो क्या है, जंगल का राजा। क्या है? हाँ, किंग। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? द लायन इज द किंग ऑफ द जंगल। ओके, वी शुड प्रिजर्व वाइल्ड एनिमल्स। उनकी हमें केयर करनी चाहिए। ओके, प्रोटेक्शन ऑफ ऑल दीज वाइल्ड एनिमल्स हैज़ बिकम वेरी नेसेसरी। अगर उनको हम लोग ऐसे ही प्रोटेक्ट ना करें तो वो क्या करेंगे, जो बड़े बड़े शिकारी लोग रहते हैं उनकी जो स्किन है, यहाँ पे देखो सब लोग, क्रिशु, उनकी जो स्किन रहती है उसका हम लोग, आपके पापा बेल्ट पहनते हैं, पैंट को बेल्ट लगाए, किसके पापा लगाते हैं बेल्ट? आप भी लगाते हो ना जीन्स को, अगर जीन्स लूज हो जाए तो बेल्ट लगाते हैं। किसके पापा वॉलेट यूज़ करते हैं? मम्मी पापा वॉलेट, वो लेदर का बनता है, उसकी जो स्किन है उसके स्किन से बनता है, वो चमड़ी बोलते हैं उसको, तो उससे बनता है। हम लोग जो आपके पापा मम्मी वॉलेट यूज करते हैं पॉकेट पैसे रखने के लिए, या तो बेल्ट लगाते हैं, तो उसका यूज़ जो बड़े बड़े एनिमल्स हैं उसके स्किन से होता है। ठीक है, तो इसके लिए उनको, अगर वो लोग बाहर आएंगे तो वो जो हंटर लोग हैं वो उनको मारेंगे और उसका क्या करेंगे, यूज़ करके वो उनको यूज़ करेंगे। ओके, फिर इसके लिए उनकी हमें क्या करनी चाहिए, रक्षा करनी चाहिए। और जैसे कि हमारा सेकंड पॉइंट है डोमेस्टिक एनिमल। यहाँ पे देखो अलीजा, डोमेस्टिक एनिमल का क्या है, आर अवर फ्रेंड्स। डोमेस्टिक एनिमल्स हमारे फ्रेंड है। किसके फ्रेंड है डोमेस्टिक? कैट, डॉग। किसके गाँव में है काऊ? बोलो, कैट, डॉग, काऊ, ये हमारे फ्रेंड है। यस और नो? दे हेल्प अस, वो हमें हेल्प करते हैं। जैसे कि मिल्क कौन पीता है? दूध। हैंड अप करो, रेज करो, हैंड रेज करो। कौन कौन मिल्क पीता है? दूध कौन पीता है? हाँ, तो वो कैसे आती है? काऊ से आती है ना, गोट से आती है। काऊ गिव्स अस मिल्क, वो हमें क्या देती है? मिल्क देती है। दे हेल्प अस, वो हमें हेल्प करते हैं। जैसे कि शीप है, शीप की जो
हेयर है, मतलब शिप के जो बाल है उससे हमें क्या होता है, वूल मिलता है, मतलब स्वेटर पहनते हैं। कौन स्वेटर पहनता है? अगर ठंड लगी है, कब जब भी कोल्ड होता है, विंटर सीजन में पहनते हैं ना हम लोग स्वेटर। कौन कौन स्वेटर पहनता है बताओ मुझे। हाँ, तो वो स्वेटर कैसे आते हैं? ऊल से, जो ऊल के बाल है उससे आते हैं, ठीक है। जो हैंकी रहती है हमारी, रुमाल या क्लोथ रहते हैं कपड़े, वो सब ऊल से आते हैं, ठीक है। नाउ दे गिव्स अस मिल्क, दे गिव्स अस एग। एग कौन खाता है? अंडा, अंडा एग। वो कैसे आते हैं? चिकन। कौन खाता है चिकन? लॉलीपॉप। हैंड रेज करो। हाँ, तो ये कैसे आती है? हमारे डोमेस्टिक एनिमल चिकन से आती है। नाउ काऊ, हैन एंड हॉर्सेस आर डोमेस्टिक एनिमल। बोलो काऊ, शौर्य से। काऊ, हैंस एंड हॉर्सेस आर डोमेस्टिक एनिमल। और डोंकी है ना, डोंकी जो ज़्यादा लोड रहता है वो कौन कैरी करता है? डोंकी। बोलो डोंकी कैरी द लोड।